अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। आप देख रहे हैं कादरी इंजीनियर यूट्यूब चैनल हमारा। इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे 90 का डबल पिस्टन जो होता है कंप्रेसर, एयर कंप्रेसर, वो कैसे रिपेयर करते हैं, उसमें क्या चीज़ होती है। ये दो राड है इसके और ये दो पिस्टन है। इसका साइज जो है सिलेंडर का अंदर से 90 मिलीमीटर है। इसको पॉलिश कर लिया हमने, तो इसको फिट कैसे करते हैं तो हम आपको इस वीडियो में दिखाएँगे। रिंग भी डालना है और किस तरह इसको रिपेयर करते हैं।